अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल क्यानीज़ फूड। आज हम बनाने जा रहे हैं सैंडविचेस। हम 3 टाइप्स के सैंडविचेस बनाएंगे। उसके लिए हम पहले सैंडविचेस की फिलिंग बनाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए बॉइल्ड चिकन आधा किलो, नमक 1 टीस्पून, चिली केचप हस्बे ज़रूरत, चिली सॉस 3 टेबलस्पून, काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई सुरख मिर्चें 2.5 टीस्पून और ऑयल 3 टेबलस्पून। प्याज दो प्याज बारीक कटे हुए, 2 शिमला मिर्चें बारीक कटी हुई, मायोनीज़ हस्बे ज़रूरत, चीज़ हस्बे ज़रूरत। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें हम ऑयल डालेंगे। पैन में हमने ऑयल डाल दिया है। प्याज, आफ्टर 2 मिनट्स हम शिमला मिर्च डाल देंगे। इसके साथ ही हम मसाले डाल देंगे। नमक, चिल्ली सॉस, कुटी हुई सूरख मिर्चें, काली मिर्चें, अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। और 2 टीस्पून चिली केचप भी डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट तक पकाने के बाद इसे हम उतार लेंगे और इसे 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे और उसके बाद फिर सैंडविचेस तैयार करेंगे। अब हम पहले कोल्ड सैंडविच बनाएंगे। उसके लिए हम थोड़ी सी मायोनीज़ लगाएंगे। फिर हम चिकन की फिलिंग करेंगे। कोल्ड सैंडविच तैयार हो चुका है। अब मैं इसे फ्रिज में रख देंगे। अब हम नॉर्मल सैंडविच बनाएंगे जो घर में बनाते हैं सैंडविच मेकर में। उसके लिए हम थोड़ी सी चिली केचप लगाएंगे। इसमें फिलिंग डालेंगे।
अब हम इसे सैंडविच मेकर में रख देंगे। सैंडविच बनाएंगे, इसके लिए हम ये जो चिकन की फिलिंग बनाई है उसमें हम थोड़ी सी और चिली केचप डालेंगे। मायोनीज़ भी और डालेंगे इसमें। इसके अलावा हम चीज़ भी डालेंगे। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम सैंडविचेस में फिल करेंगे और फिर उन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई सैंडविच का मसाला तैयार हो गया। अब हम इसे ब्रेड पर लगाएंगे। इसी तरह हमने तमाम सैंडविचेस तैयार कर लेने। तवे पे थोड़ा सा ऑयल लगाया। अब हम इसमें सैंडविच रखेंगे। सैंडविचेस तैयार हो चुके हैं। आप सभी ज़रूर ट्राई कीजिए और हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।